आज हम लोग है ना मूंग दाल और बेसन का ढोकला बना रहे हैं। ये मूंग दाल का पेस्ट है। मैंने इसको 2 घंटा भिजा के मूंग दाल को अच्छे से वॉश करके 2 घंटे भिजा के इसका पेस्ट बना लिया है। इसमें मैंने कुछ नहीं डाला है, ना कच्ची मिर्च अदरक कुछ नहीं डाला है। इसके साथ में ही अब हम लोग बेसन एक कटोरी, जितना मूंग दाल का प्रोपोर्शन है उतना ही सेम बेसन कर रखा है मैंने। दोनों को इक्वल क्वांटिटी में ही डालना है। अच्छे से इसको घुमा लेंगे। थोड़ा सा फेंट ले, ये थोड़ा फ्लफी हो। थोड़ा सा पानी अपने लोग डालेंगे। आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेटर कैसा रहे आप उस हिसाब से ही पानी डालिएगा। गाढ़ा लगे तब पानी डालिएगा। मुझे थोड़ा और गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा पानी और लगेगा। देखिए ऐसा हो गया। इसमें आधा चम्मच हम लोग जीरा डाल देंगे, 1 चुटकी हींग है, 1 पिंच हल्दी, 1 इंच का अदरक कसा हुआ, 2 कच्ची मिर्च, 8 से 10 करी पत्ता महीन कटे हुए, नमक 1 चम्मच, 2 गाजर है कसी हुई, ये भी हम लोग डाल देंगे इसमें। इसको अच्छे से मिला देंगे। देखिए बेटर ऐसा हो गया। इसमें 2 से 3 चम्मच तेल डालेंगे। आधा चम्मच सोडा डाले, इनो डाले, कुछ भी डाले, तेल के ऊपर ही डाल दें। फिर अच्छे से मिक्स कर लें। काम थोड़ा जल्दी करें। मैंने स्टीमर चढ़ा दिया है पानी गर्म करने के लिए। मेरा पानी खौल रहा है, देखिए। और मैंने पहले से ही ग्रीस की करके प्लेट रखी हुई है। अब उसमें हम लोग थोड़ा थोड़ा बेटर डाल देंगे। ये हम लोग सूजी और बेसन का ढोकला बना रहे हैं। ये आप कभी भी नाश्ते में, खाने में कभी भी खा सकते हैं। इसको 7 मिनट अपने लोग स्टीम करेंगे। इसे साथ ढक दिया मैंने इसको। 7 मिनट तक आप इसको पकने दीजिए, स्टीम होने दीजिए। उसके बाद में अपने लोग इसको निकालेंगे। ये ऐसे मैंने निकाल लिया है 7 मिनट के बाद में सब इडली को। इडली बोलिए, ढोकला बोलिए, मसाला ढोकला, इडली जो भी बोल सकते हैं आप इसे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे अपने लोग 2 वे में सर्व कर सकते हैं। अपने लोग इसे इडली को 2 वे में सर्व कर सकते हैं। एक इडली के ऊपर में छौंक डाल के, ये मैंने इमली की चटनी और ये पुदीने की चटनी दोनों डाल के इसको सर्व किए। और एक इस वे में सर्व कर सकते हैं, एक इस वे में भी इसको सर्व कर सकते हैं। एक इडली को लेके अपने लोग ऐसे पतले पतले काट लें। देखिए कितनी जाली है ये अच्छे से। इसको
गरम तेल में मैंने तेल चढ़ाया हुआ है। गरम तेल में अपने लोग इसको फ्राई करके कुरकुरा होने तक। देखिए कुरकुरा हो रहा है ना, इसको कुरकुरे होने तक कर लेंगे। इसको अपने लोग चाय के साथ में, शाम की चाय के साथ में, या कोई गेस्ट आए तभी भी अपने लोग इसको इडली को प्रिपेयर करके रख सकते हैं, ढोकले को। उसके बाद में कभी भी कट करके इस तरह से अपने फ्राई करके चाय के साथ में घर में या कोई गेस्ट आने पर अपने लोग सर्व कर सकते हैं। ऊपर से अपने लोग मनचाहा चाट मसाला या लाल मिर्च, काले नमक डाल के भी अच्छे से इसको सर्व कर सकते हैं। देखिए बहुत अच्छी लगती है खाने में। मैंने इसको निकाल लिया है सुनहरा होने पर। इसे सर्व करेंगे। ये बहुत अच्छी लगती है चाय के साथ में। आप बना के देखिएगा, बहुत पसंद आएगा। इसमें ऑयल भी नहीं भरता है और ये शाम के स्नैक्स के लिए चाय के साथ में। इसे मैंने इसे भी पुदीने की चटनी के साथ सर्व किया। आप चाहे तो ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, ऊपर से थोड़ा चाट मसाला और काला नमक ये सब डाल के। और बहुत गर्मा गर्म बहुत अच्छा लगता है ये चाय के साथ में। आप बना के देखिएगा, ज़रूर आपको पसंद आएगा, आपके गेस्ट को भी पसंद आएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।